In the previous class, I was discussing cos formula and Weingarten formula. Gauss and Weingarten. So, firstly, we are talking about Gauss formula. Gauss formula. So, Gauss formula was, suppose you have some surface representing by R is equal to R of U1, U2, right? And I'm taking it of class C2 class. You have two curves, suppose on surface you have several curves. You can represent, this is your R1, derivative with respect to U1, this is your R2, right? And you have third thing is your normal. You have a normal which is perpendicular to the surface. You know this thing. So these, because these are Li vectors, so they will generate a surface. R1, R2 will generate a plane because they are Li, but three Li vectors will generate a surface. So if, so we were interested if you are taking R, so R1, R2 is your Ri. It is your first order derivative. Now, if I want to find what about Rij, second order partial derivative of R. So, what about this? So, you know this Rij will be what? It will be lying somewhere in the, because it's also a vector. So, it will be lying somewhere in the surface generated by these three vectors. So, Rij can be written as a linear combination. Because Rij kahan hoga? It will be lying somewhere in the surface. It is R1, it is R2, right? So this I can write as a linear combination of R1, R2 and N. So the components, I will be using this symbol IJ1, R1 plus IJ2, R2. Plus, and this I am denoting by some beta ij n. So these are the components, right? These are the coefficients of R1, R2, and n. So Rij can be written as a linear combination of these three vectors because it's also a vector and it will be lying any surface generated by these three vectors. Is it clear? Or I can say, इसको अगर मैं इंडिसेस फॉर्म में लिखूं तो व्हाट आई कैन से Rij इज इक्वल टू हाउ मच. सो दिस इज 1 2, सो कैन आई राइट दिस Ij के एंड R1 R2, दिस कैन आई राइट Rk, है ना? दिस इज मींस व्हाट, दिस फर्स्ट टू टर्म्स प्लस बीटा Ij Bij, है ना? इन दिस वे आई कैन राइट इट. This I can write in this way also. Suppose it is equation 1. You know that I, J, K, they are running from 1 to 2. Eh, na? Okay? Boliye. So now. Yes, sir. So here I will find what is the value of this I, J, K and what is the value of this beta I, J. So firstly, I will find what is this beta I, J. So how I will find it? If you want to find n, so what you will do? You will take the dot product with n, है ना? So you will find n. क्योंकि जब n से dot product लेंगे हम, या n से multiply करेंगे, तो what will happen? You will be having Rij dot n. अब n is perpendicular to R1 and R2 because it's the normal of the surface. So you know. This ijk rk dot n will be 0. Yes, sir. If you take the dot product with this, so you can write this plus beta ij n dot n. Now this is 0 because they are orthogonal to each other. N dot n is 1. So you got the value of beta ij. So beta ij, it is coming rij
.n. Okay. Yes, sir. And what is rij dot n? It is your so minus bi. Minus yeah. Plus the plus bi. Minus wala tha ri dot n j minus. Yes, sir. Yes. So you got beta ij in terms of bij. And you know what is bij? Bij to aapko pata hai. Agar aapko koi surface pata ho, you can find your bij easily. Hai na? Beta ij aap nikal sakte ho. Bij. So this is your, it means what? Beta ij is terms, it's bi. Beta ij is coming in terms of bij, which is a known quantity. So that means what? So putting in one. So one implies that your rij is equal to ij k into इसे अगर मैं rk लिख दूं एक ही बात है k तो running 1 to 2 rk ही था plus beta ij है ना तो ये आपको जो beta ij एक unknown था उसकी value पर चल गए it will be nothing but small bij तो ये जो formula this formula is called Gauss formula in terms of bij this is if it is this equation 2 this is called Gauss formula and this ijk this is called is maine bataya tha aapko kya kehte hai ise Christoffel symbol of second kind yes Christoffel symbol of second kind second kind इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इसमें one two indices are in the subscript one is the superscript अगर तीनों subscript हो जाएंगे तो इसे first kind बोलेंगे ठीक है so one unknown you got here bij this is Gauss formula now I will see what about r ये भी हमें निकालना है कि Christoffel symbol कैसे calculate करें है ना if you want to get hold on this formula you have to find this also तभी तो हमें पता चलेगा कि what is this quantity so now so this is rij in fact you can see कि ये आपके पास जो Gauss formula है ये एक it is not a single equation ये single equation नहीं है because ij is running from 1 to 2 है ना so here you if you want to find suppose r 1 So by the Gauss formula, R11 will be how much? 111 R1 plus 112 R2 plus B11N. Yeah. Ito aega. Hai na? Similarly, R12 you can find. R12 means I is 1, J is 2. How much it will be? Attendance अभी मत भेजो भाई class end हो तब भेजिएगा अभी आप भेज देंगे और बीच में से बच्चे गायब हो जाएंगे okay जी okay sir delete कर दिए पुराना मैसेज जिसने भेजी है so 121 good 121 देखो R12 will be what 121 R1 plus 122 R2 plus B12N है ना ये B1112 आपके वही है जो मैंने आपको याद हो बताया था कि इसको हम L से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं L B12 is equal to B21 it is your M coefficients of second fundamental form है ना yes, R12 is equal to R21 because Rij is equal to Rji so I don't need no need not to find Rji R21 R22 you can find. R22 will be how much? 22 superscript 1 R1 plus 22 2 R2 plus B22 है ना? तो ये three formulas है actually Gauss formula. If you will put it here. So here you can find this. इन्हें Gauss equations भी बोलते हैं. जो three है, इसे Gauss equations भी कहते हैं. These three equations. GAUSS Gauss equations. अगर ये एक साथ है तो इट इज गॉस फॉर्मूला
you are expanding in these three terms, so it is Gauss equations. ठीक है. Now I will find what about Ni है ना. जैसे मैंने आपको बताया था in the last class कि this Gauss and Weingarten formulas are just same as you have done Fahrenheit equation for the surfaces. तो Fahrenheit equation हमने क्या करा था, हमने रिलेशन निकाली थी T and B के derivatives में. What is T dash N dash B dash? Gauss formula और Weingarten formula आपको रिलेशन देता है derivatives of Ri and N. तो Ri का डेरिवेटिव तो Rij था, ये निकल आया रिलेशन. तो व्हाट इज द डेरिवेटिव ऑफ R1 R2? सो दीज आर द डेरिवेटिव्स. नाउ आई विल फाइंड व्हाट इज द डेरिवेटिव ऑफ N. ओके, दैट मींस Ni, क्योंकि N को भी आई कैन फाइंड डेल N ओवर डेल U1 डेल N ओवर डेल U2. सो नाउ आई विल सी व्हाट इज Ni. दैट इज योर Weingarten फार्मूला व्हिच गिव्स यू रिलेशन इन टर्म्स ऑफ Ni. दैट इज योर Weingarten formula. This is TN. So we know very well that this Ni is perpendicular to N. And if you have any vector, take the derivative Ni, it will be perpendicular to N. And so if it is perpendicular to N, it means what? It lies in the tangent plane. Lies in the tangent plane. है ना? अगर Ni लेंगे तो इसके perpendicular है, तो इसका perpendicular कौन सा plane है? ये जो आपका R1 R2 से generate हो रहा है. So it is lying in the tangent plane. So that means it can be expressed. That means it can be expressed as a linear combination of R1 R2. As a linear combination of R1 and R2, because any tangent plane is generated by R1 R2. So I am writing this Ni vector is some minus Bij Rj. है ना, ये हमने ऐसे मान लिया. आप क्या लिखेंगे इसे सब, सम अल्फा आर वन बीटा आर टू. तो आप वेक्टर्स हैं, तो आई एम यूजिंग दिस नोटेशन. है ना, आई हैव टेकिंग दिस बिकॉज देर इज सम रीजन, यू विल सी व्हाई आई एम टेकिंग बी आई जे. सो बी आई जे क्या है आपके पास, ये दे आर सर सम मल्टीपल. तो बी वन वन आर वन प्लस बी वन टू आर टू, ऐसे हमने लिखा है इसे. ओके, नाउ सम माइनस क्यों लिया है सर? माइनस साइन हमने इसलिए लिया है ताकि फॉर्मूले में सॉल्व करेंगे तो लास्ट में आपके पास कुछ टर्म कैंसिल होके आएंगे. है ना, माइनस ले लिया है कन्वेंशनली ओनली फॉर द सेक ऑफ कन्वीनियंस. अभी मैं इसे सॉल्व करूंगा तो आप देखेंगे माइनस साइन एडजस्ट हो जाएगा. सो आई एम टेकिंग Ni इज दिस. ओके, नाउ आई विल फाइंड व्हाट इज दिस, एक्चुअली आई वांट टू फाइंड व्हाट इज दिस क्वांटिटी. ये हमें निकालना है. सो टेकिंग द डॉट प्रोडक्ट, suppose I am taking Ni dot Rk, so what will happen? Minus Bij Rj dot Rk. यहाँ सब Ij के यू नो 1 टू 2 है, तो Rj dot Rk. अब Rj dot Rk क्या होता है आपका? This is GJK. GJK. So this I can write. एंड एन आई डॉट आर के क्या है? माइनस बी आई के. है ना, सेकंड फंडामेंटल फॉर्म. एंड हियर दिस यू हैव माइनस बी आई जे जी जे के. ये तो होता है, इसके बी आई जे के दो फॉर्मूलास थे ना, एक तो वही जो अभी लिखा था आर आई जे डॉट एन, और एक था आपका माइनस एन आई डॉट आर जे. ये टू फॉर्मूलास थे ना, तो ये लगा दो. तो ये माइनस साइन हमने लिया था, माइनस साइन कैंसिल हो गया आपका यहाँ. है ना, इस माइनस को हमने एडजस्ट कर दिया. दिस क्लियर? सो व्हाट आई वांट टू फाइंड, एक्चुअली आई वांट टू फाइंड द वैल्यू ऑफ दिस अननोन इन टर्म्स ऑफ सम नोन्स.
इस अननोन की वैल्यू हमें कुछ नोन के टर्म्स में निकालनी है सो दैट वी कैन गेट होल्ड ऑफ दिस फॉर्मूला. ठीक है, तो नोन क्वांटिटीज हमारे पास क्या है, ये बी आई जे जी आई जे सब नोन है हमें, क्योंकि हमें मालूम है हाउ टू फाइंड इट, तो हमें वही निकालना है. तो मैंने माइनस साइन लिया, यहाँ से माइनस एडजस्ट हो गया, तो यू गॉट बी आई जे जी के दिस. नाउ मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय, सो इट इज द वैल्यू ऑफ बी आई के बी आई जे जी जे के मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स. इस फॉर्मूले को अभी कुछ स्टार रख देते हैं, यहाँ पे स्टार लिख देते हैं, यहाँ पे हमें वैल्यू पुट करनी है वापस मल्टीप्लाइंग वो. अभी हमें किसकी वैल्यू निकालनी है, देखो बी आई जे की, और जी जे के क्या है आपका राइट हैंड साइड में है. तो जब आपके पास इस टाइप की क्वांटिटीज होती है इंडिसेस वाली, तो हम क्या करते हैं शिफ्ट करने के लिए क्रॉनिकल का इस्तेमाल करते हैं, है ना. यस, अभी तो इधर जाएगा, ये डायरेक्ट में डिवाइड क्यों करूँगा, यहाँ पे वी यूज क्रॉनिकल टर्म. तो क्या करना हुआ, मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाई, सपोज आई एम मल्टीप्लाइंग बाई जी के एम, क्योंकि जब इधर जाएगा तो सुपरस्क्रिप्ट में आएगा, तो हमने जी के एम से मल्टीप्लाई किया, एक सफिक्स एक इंडिसेस सेम रखा डमी बनाने के लिए. वी गेट, सो व्हेन यू विल मल्टीप्लाई बाय जी के एम, व्हाट विल बी हैपनिंग, बी आई के जी के एम इज इक्वल टू बी आई जे जी आई के जी के एम. ओके, यस सर. यहाँ क्या था, जी जे के था, ये जी जे के जी के एम. नाउ दिस के इज डमी, है ना, के इज कमिंग, दिस डमी इंडिसेस, सो आई कैन राइट बी आई जे, इसे क्या लिख सकता हूँ मैं, क्रॉनिकल क्रॉनिकल एम जे एम जे, है ना, एम जे लिख सकते हैं. देखो जो इंडिसेस आपका सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट में आ रहा है उसे हम डमी कहते हैं, तो क्रॉनिकल में वो खत्म हो जाता है, बस जो डिफरेंट होते हैं वो बचते हैं. ये फॉर्मूला होता है ना, ये हम पीछे करा, जब भी आप इस टाइप के इंडिसेस नोटेशन कर रहे होंगे फैक्टर्स में क्वांटिटीज में. सो नाउ इट इज क्रॉनिकल जे एम. अब यू नो जे इज इक्वल टू एम पे इट इज वन, जे इज नॉट इक्वल टू एम इट इज जीरो. सो जे इज इक्वल टू एम पे आई कैन राइट इज इक्वल टू हाउ मच बी आई एम, जे इज इक्वल टू एम पे वन बन गया, और ये आपका हो गया, ये क्रॉनिकल जे एम क्या होता है आपका, इट इज वन फॉर जे इज इक्वल टू एम एंड जीरो फॉर जे इज नॉट इक्वल टू एम. तो यहाँ पर हमने जे इज इक्वल टू एम, राइट हैंड साइड में बी आई एम हो गया. सो व्हाट यू गॉट हियर, यू गॉट बी आई, इसे दोबारा यहां लिख दे रहा हूँ, सो वी गॉट बी आई के जी के एम इज इक्वल टू बी आई एम. ठीक है, ये आ गया. अब मुझे वैल्यू चाहिए थी बी आई जे की, है ना, तो व्हाट आई विल डू, एम को जे से रिप्लेस कर देते हैं, रिप्लेसिंग एम विद जे, ये साइन इंटरचेंज का. तो क्या होगा इससे, बी पहले ये लिख लेता हूं मैं राइट हैंड साइड, बी आई जे इज इक्वल टू हाउ मच बी आई के जे, है ना, ये बन जाएगा बस एम को जैसे कर दिया है, तो सब वही इंडिसेस वन टू, कोई फर्क नहीं पड़ रहा. इसे पुट कर देते हैं वन में, क्योंकि वन मतलब स्टार, इसे मैंने स्टार दिया था, यहाँ पुट करते हैं स्टार पे. सो पुटिंग इन स्टार, वी गेट वेक्टर एन आई इज इक्वल टू माइनस, क्या था, बी आई जे आर जे. तो बी आई जे की वैल्यू हमने पुट कर दी है, तो माइनस बी आई के आई के जे एंड इनटू आर जे. तो दिस इज द फॉर्मूला, पहले आप चाहे तो जी को लिख ले, सो एन आई इज इक्वल टू माइनस जी के जे. जी के जे आपको पता है कैसे निकालना है ना, कोएफिशिएंट ऑफ बी आई के, ये आपकी नोन क्वांटिटी है, इनटू आर जे. So this is the
फॉर्मूला इन टर्म्स ऑफ दिस माइनस साइन यहाँ कन्वेंशनली रहता है हमारे पास कि हमने माइनस लिया था वहां पे. सो दिस इज कॉल्ड योर वैनगार्टन फॉर्मूला. दिस इज कॉल्ड वैनगार्टन फॉर्मूला. ओके, सो वैनगार्टन फॉर्मूला गिव्स यू रिलेशन ऑफ डेरिवेटिव्स ऑफ एन, दैट मीन्स एन आई. गॉस फॉर्मूला गिव्स यू रिलेशन इन टर्म्स ऑफ आई जे, रिलेशन ऑफ आर आई जे. ओके, ये टू इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज है. इसके आगे हम देखेंगे, वी विल बी यूजिंग दीज फॉर्मूलाज फॉर फाइंडिंग सम अदर क्वांटिटीज. नाउ वी विल टॉक अबाउट व्हाट अबाउट दिस क्रिस्टोफर सिंबल, इन्हें कैसे निकालना है आईजे के को, है ना, इसकी बात करते हैं. क्रिस्टोफर सिंबल नेक्स्ट आपका आर्टिकल है, द क्रिस्टोफर सिंबल. इसे भी एक नंबर, चलो ठीक है, क्रिस्टोफर डबल एफ ई एल. तो गॉस इक्वेशन से लेके चलते हैं. सो फ्रॉम द गॉस इक्वेशन, गॉस फॉर्मूला, आपने देखा अभी इसकी वैल्यू आ रही थी आर आई जे के आर के प्लस बी आई जे एन, है ना. सो यार वन थिंग इज ऑब्वियस दैट दिस इज, देखो आर आई जे ले लू या आर जी आई, आर जी आई में क्या जाएगा, सेम फॉर्मूला ही बनेगा बिकॉज बी आई जे इज सिमेट्रिक, है ना. सो इट इज ऑब्वियस हेयर, सो वी कैन सी हेयर दैट दिस क्रिस्टोफर सिंबल आई जे के दिस विल बी इक्वल टू जे आई के. एक तो ये ऑब्जर्वेशन इससे आएगा आपको, अगर आप आर जी आई की वैल्यू निकालेंगे इक्वेट कराएंगे तो क्या होगा, सेम आएगा, है ना, क्योंकि आर आई जी इज इक्वल टू आर जी आई होता है. जब आप इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे तो ये चीज आएगी. तो इससे एक तो पता चला कि इट इज सिमेट्रिक इन आई एन जे, दिस इंप्लाइज दैट इट इज सिमेट्रिक इन आई एन जे. आप आई जे निकाले या जी आई, सेम चीज आएगी. अच्छा, अब अगर हम इसमें, एक तो इससे ऑब्जर्वेशन ये आया, अब अगर मैं टू इक्वेशन में आर एल से मल्टीप्लाई करूं, इसको हमने ले मल्टीप्लाइंग बाय आर एल, इसे हमने इक्वेशन नंबर सपोज टू लिखा था ना शायद पीछे से, क्या दिया था, हाँ ये टू नंबर था आपका, ये वहां पर टू था ये, तो मल्टीप्लाइंग बाय, मल्टीप्लाइंग दिस टू बाय आर एल, किसी आर एल से मल्टीप्लाई करें, तो व्हाट विल, अब आर एल क्या, आर एल भी आपका वही है क्या, आर एल आर वन आर टू, है ना, जब मैं आर एल लिख रहा हूँ तो इसका मतलब एल रनिंग वन टू. तो वी गेट आर आई जे डॉट आर एल इज इक्वल टू आई जे के वेक्टर आर के डॉट आर एल प्लस व्हाट अबाउट दिस टर्म, सेकंड टर्म एन डॉट आर एल, जीरो जीरो जाएगा हमेशा, है ना. यस सर, ऑर्थोगोनल, हां क्योंकि एन के ऑर्थोगोनल है आर एल, हमेशा आर एल आर एल आर आई आर जे और ऑर्थोगोनल. सो इट मींस व्हाट, सो यू गॉट दिस टर्म एंड आर के डॉट आर एल इज जी के एल, सो दिस आई कैन राइट आई जे के जी के एल. ओके, ये एक क्वेश्चन आया आई जे के जी के एल, दिस आई विल रिप्रेजेंट, इसको आई कैन राइट बिकॉज के इज डमी, के इज कमिंग ऑन सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट, सो दिस आई कैन राइट आई जे एल, इसको इस नोटेशन से लिखेंगे. ठीक है, दिस इज इक्वेशन नंबर सपोज थ्री. तो क्या, व्हाट आई राइट हियर, दिस थिंग आई एम रिप्रेजेंटिंग बाय आई जे एल. ठीक है, so what is IGL, in fact RIJ dot RL, so that means
योर आर आई जे डॉट आर एल, इसको आई एम रिप्रेजेंटिंग बाई दिस आई जे एल. दिस इज कॉल्ड क्रिस्टोफल सिंबल ऑफ फर्स्ट काइंड. दिस इज कॉल्ड ये जो आई जे एल है दे कॉल्ड क्रिस्टोफल सिंबल्स ऑफ फर्स्ट काइंड. ठीक, क्योंकि यहाँ पे सारे आपके सब स्क्रिप्ट में, तो अभी से फर्स्ट काइंड के इसकी वैल्यू क्या होगी आर आई जे डॉट एल, या यू कैन से दिस. तो रिलेशन क्या है आई जे के, तो दिस इज द रिलेशन इन क्रिस्टोफर सिंबल ऑफ सेकंड काइंड एंड फर्स्ट काइंड, है ना, ये रिलेशन होगा इसमें. And also you can see this R I J L, it is observation simple. I J L, this will equal to J I L. Equal होगा देखो I J और J I, है ना? Because yes sir, yes sir. Are equal because I am considering they are of class C 2. So I J is equal to J I. इसके बारे में नहीं कह सकते एल के बारे में, आर आई जे जे आई के बारे में कह सकते हैं कि आई जे और जे आई अगर हम लिख लें दे विल बी इक्वल. इट मींस व्हाट, इट इज सिमेट्रिक इन द फर्स्ट टू इंडिसेस. दैट मींस इट इज सिमेट्रिक इन द फर्स्ट टू इंडिसेस. It is मतलब first Christoffel symbol of first kind. It is symmetric. So it is how much coming? So you got. अगर मैं I J K को लिखना चाहूँ, है ना, ये जो relation थी, तो G K L है, इसे अगर इधर लाएंगे तो क्या हो जाएगा ये? G K L. G super. Super kind बन जाए, है ना, हाँ. इसको हम लिख सकते हैं G of K L. आई जे एल, है ना. तो ये एक रिलेशन आपके पास है सेकंड काइंड ऑफ फर्स्ट काइंड में. ऐसे लिख ले या ऐसे लिख ले की बात, मैंने ऐसे लिख लिया. तो इट इज क्वेश्चन नंबर 4-3 तक हो गई थी. ठीक है, आई जे के इज इक्वल टू जी के एल आई जे एल. अब हम निकालेंगे एक्सप्रेशन, कैसे कैलकुलेट, फाइंड कैसे करना है, हाउ टू फाइंड इट. सो आई विल फाइंड एक्सप्रेशन फॉर दिस फर्स्ट काइंड ऑफ सेकेंड काइंड expression. Expression for Christoffel symbol of first kind and second kind. So देखो, so we already have, we know that this GIJ Dij. This is Ri dot Rj. ना इससे फॉर्मूला निकालेंगे क्रिस्टोफर सिंबल का. So what about del Gij over del Ul? So this implies that del of Gij over del Ul. इसका मतलब G को मैं differentiate कर रहा हूँ partially with respect to U1 U2. L लिख दिया तो एक साथ represent कर रहे हैं उसे. It will be how much? Del of आर आई डॉट आर जे अपॉन डेल ऑफ यू एल, है ना. अब इसे आप बाई पार्ट करेंगे, पहले आई को करेंगे तो यू विल बी राइटिंग आर आई एल डॉट आर जे प्लस आर आई आर जे. सर विल यू कंटिन्यू टुमारो सर, वी हैव क्लास रियल एनालिसिस. ओके, बट अभी टाइम है ना, योर क्लास विल स्टार्ट एट 10:10. आई हैव 5 मोर 3 मोर मिनट्स. Yes, 2 minutes. Sir, attendance भेज दें. Attendance भेज दीजिए. So this implies that this अब this is what R I L dot in terms of Christoffel symbol. This I can write I L J plus, है ना. अभी ये देखो ये लिखा था I J dot L is what Christoffel symbol first I J L. इसे आई कैन राइट आई एल जे प्लस
जे एल आई, डॉट प्रोडक्ट तो कॉम्यूट होता ही है ना, जे एल आई लिख सकते हैं. इट इज सपोज इट इज योर, इसे सपोज हमने नंबर ए डाल दिया, ये जी आई जे ओवर डेल यू एल की वैल्यू आई है टर्म्स ऑफ दिस. तो बाय नाउ आई विल बी यूजिंग साइक्लिक परम्यूटेशन. बाय साइक्लिक परम्यूटेशन मतलब अगर मुझे और वैल्यू ऐसे निकालना है, साइक्लिक परम्यूटेशन मींस व्हाट, यू हैव अ वेक्टर्स इन दिस वे आई जे एंड एल, ये ले रहे हैं. तो अगर मैं आई जे की जगह चेंज करूं जे एल, सपोज डेल जी जे एल, आई से नेक्स्ट लिया जे, जे को नेक्स्ट एल, तो यू पे क्या आएगा आपके पास, यू आई. तो क्या आएगा डायरेक्ट आप इससे लिख सकते हैं, देखो आई को रिप्लेस करेंगे जे से, है ना, एल को आई से और जे को एल से, प्लस ये फॉर्मूला हम लिख रहे हैं डायरेक्ट बाय इंटरचेंजिंग आई जे रोल्स ऑफ आई जे. अब जे को रिप्लेस करेंगे किससे, एल.